बच्चे को बलगम वाली खांसी, सीने में जकड़न या सांस लेने में दिक्कत? ये ड्रॉप्स डॉक्टर अक्सर क्यों देते हैं, जान लो। ये है कुफ्रिल एलएस ड्रॉप्स, जो खासकर वेट कफ यानी बलगम वाली खांसी के लिए दी जाती है। इसमें 3 पावरफुल इंग्रेडिएंट्स होते हैं। एम्ब्रोक्सोल गाढ़े बलगम को पतला करता है। लेवोसाल्बुटामोल फेफड़ों की नलियों को खोलकर सांस लेने में आसान करता है। ग्वाइफेनेसिन कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। ये कॉम्बिनेशन बच्चे की खांसी, गले की खराश और सीने की जकड़न में राहत देता है और ब्रीदिंग भी आसान बनाता है। खास बात, ये मेडिसिन ड्राई कफ में नहीं, सिर्फ बलगम वाली खांसी में ज्यादा काम करती है। लेकिन ध्यान रखें, ये बच्चों की स्ट्रॉन्ग मेडिसिन है। डोज हमेशा डॉक्टर के हिसाब से ही दें। दोस्तों, ऐसे ही मेडिसिन नॉलेज के लिए अपना पेज दवा एक्सप्रेस को जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।